આપતાના ધાર ચેરમેન પદે જેફ તેમના સ્થાને મોટી સંખ્યામાં માં ભાજપના અગ્રણીઓ અને કાર્યકર્તાઓ સહિત ફૂલોના બુકે સાથે અને સાલ ઉડાડી સન્માન કરીને અભિનંદન પાઠવા હતા તો આવું જોઈએ પંચમહાલ ના શહેરાથી આ देश सहकारी क्षेत्र में महत्वपूर्ण गणाती नागेड़ दिल्ली में चूंटीना शहरा धारासभ्य जेठा भरवाड़ी बिनहरीफ सकता पंचमहल में भाजपा खुशी लहर धारासभ्य जेठाभारवाड़े माता दर्शन करवाया જેઠાભાઈ ભરવાડે ખોડિયાર માતાજીના આશીર્વાદ લઈને પૂજા અર્ચના કરી નાફેડના ચેરમેન પદે જેઠાભાઈ ભરવાડની પસંદગી કરાતા મોટી સંખ્યામાં તેમના સમર્થકો શુભેચ્છા પાઠવવા પહોંચ્યા નાફેડના ચેરમેન જેઠાભાઈ ભરવાડને તેમના નિવાસસ્થાને મોટી સંખ્યામાં ભાજપના અગ્રણીઓ અને કાર્યકર્તાઓ સહિત ફૂલોનું બુકે અને શાલ ઉડાણીને સન્માન કરીને અભિનંદન પાઠવ્યા હતા ફરી એક વખત વિધાનસભા ગૃહના ડેપ્યુટી સ્પીકર અને શહેરાના ધારાસભ્ય જેઠાભાઈ ભરવાડને વધુ એક નવા પદનો ઉમેરો કરવામાં આવ્યો До новых नाफेड के आपको तो चेयरमैन पर, पर किया गया है क्या नाफेड़ का चेयरमैन होने के कल हमारा चुनाव था कल हमारा चुनाव पूरा हुआ खत्म हुआ उसके बाद में आज माता जी के दर्शन के लिए आया हूँ और चुनाव में भारतीय जनता पार्टी और हमारे देश के प्रसन्न वड़ा प्रधान श्री एस मोदी साहब और हमारे सहकारिता मंत्री और एच एम मंत्री श्री अमित शाह साहब और भारतीय जनता पार्टी का सबका आशीर्वाद से ये पद हमारे लिए आया है तो मैं उनका विश्वास उनने मेरे पे जो जवाबदारी दिया है वो जवाबदारी मैं पूरी तरह से देश के पूरे देश के किसानों को अच्छे से अच्छा भाव मिले कोई किसान की आवक जो दुगनी करने की मोदी साहब का सपना है उस सपने को साकार करने के लिए मेरे को लगता है कि मेरे को वहाँ बिठाया है तो मेरी प्रथम जवाबदारी ये है कि किसानों की आवक कैसे दुगना करनी जाए और वो आवक दुगनी होने के लिए हमको क्या क्या करना पड़ेगा वो सब चीज़ हम करने के लिए तैयार है और मोदी साहब और अमित शाह साहब जो बोलेंगे और सरकार से जो आदेश आएगा वो तो आदेश के मुताबिक पूरे देश के किसानों को फायदा कैसे मिल सकता है वो प्रथम हमारा कर्तव्य रहेगा और पूरे देश के किसानों के साथ मिलकर जुड़ के और कोई प्रश्न उनके लिए ना बाकी रहे और अच्छे से अच्छे उनका जो जो भी प्रॉब्लम हो वो तो शॉर्ट आउट हो इसके लिए हम काम करेंगे और पूरे देश के किसानों के लिए हम कार्य करते रहेंगे और नाफेड़ का काम है कि एम एस सी भाव एम एस सी का भाव किसान तक पहुंचना चाहिए तो वो काम हम जरूर करेंगे कि एम एस सी का भाव जो है वो किसानों तक पहुंचे उसके लिए हम पूर्ता प्रयत्न करते रहेंगे और देश के फार्मरों के लिए जो हो सके अच्छे से अच्छा काम करने की हमारी पूरी तैयारी है